अरे पीपल, गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, गुड मॉर्निंग फ्रॉम सारचू। सारचू में आके हमारी हालत कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो गई थी। मेरी नहीं, रात तक मैंने जैसे आपको बताया था, अब ठीक है। रात तक मैंने जैसे आपको बताया था कि सारे हमारे टीम मेंबर्स डाउन थे, मैं ठीक था। रात को सारे सही होके सो गए, मेरी हालत ख़राब हो गई। मैंने रात को खूब वॉमिटिंग की है, खूब लूज मोशन किए। अभी ये जो पीछे बाइक्स खड़ी है, ये शायद हमको अलॉट होगी, ब्रीफिंग होगी पहले, फिर उसके बाद में अलॉट होगी बाइक्स शायद। इसलिए मैंने अभी तक बाइक सैडल अप नहीं की है। मुझे टैंक बैग वगैरह लगाना है, पहले ब्रीफिंग अटेंड कर लेते हैं, जो भी इंस्ट्रक्शंस है वो फॉलो कर लेते हैं, फिर ब्रेकफास्ट करके यहाँ से निकलेंगे। ब्रेकफास्ट हैवी करूँगा नहीं, क्योंकि कल शायद मुझे ऑयली डिनर की वजह से ही उल्टी हुई है। अभी ठीक है, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। टाइम अपडेट, टाइम हो रहा है 8:35 कुछ हो रहा है। अपने टीम के मेंबर्स मुझसे पहले उठे थे, पर अब तक रेडी नहीं हुए। मैं रेडी हो गया सबसे लास्ट में उठ के। और पीपल, चाय का चीयर्स। संतोष, चीयर्स। हैप्पी फ्रेंडशिप्स डे। चीयर्स। हैप्पी फ्रेंडशिप्स डे। अरे ये तो मुझे याद ही नहीं था। हैप्पी फ्रेंडशिप्स डे। 15 मिनट मैक्स गेयर अप नहीं किया मैंने, नीचे तक रेडी हूँ मैं, खाली ऊपर राइडिंग जैकेट पहनी है और टैंक बैग। सफोकेटिंग, इसलिए अभी गाड़ी सैडल अप करनी है। 10 मिनट लगे, हमारा बैकअप व्हीकल में सामान चढ़ा रहे। चाय पी लेते, छोड़िए चाय पी लेते ताकि गैस ना हो, पर मुझे खाली पेट नहीं जाना, इसीलिए। ऑल द बेस्ट गाइस। थैंक यू, थैंक यू सो मच। इसके बाद तो कुछ भी निकाल लोगे आराम से। ये वही ग्रुप है जो हमको रात से डरा रहा था। सिर्फ सच्चाई बता रहे थे। सावधान कर रहे थे भाई, सावधान है। तो तुम लोग बोलो ये एक दिन है चलो which can देखेंगे get क्या worse for है। ऑलराइट पीपल, बाइक अपने हवाले हो चुकी है। स्टेल्थ ग्रे कलर का कलर है ये। गाड़ी का एक ऊपर से नीचे तक वीडियो बना लेते हैं, ताकि इसमें कोई प्रॉब्लम हो तो अपने ऊपर ब्लेम गेम ना आए। ये तो हुआ टेक्निकल। अभी सांस फूल रही है मेरी। अभी पहले बाइक को सैडल अप कर लेते हैं। मुझे इस पर टैंक बैग लगाना है, टेल बैग लगाना है, और मेरा गोप्रो का ये इंस्टा 360 का सेटिंग करना है। जब तक ये लोग अपना लगेज खेल रहे थे, मैं तब तक ये खेल लेता हूँ। और पीपल, फाइनली गाड़ी रेडी है अपनी पूरी। टेल बैग लगा दिया, टैंक बैग लगा दिया, और ये जो मैं घर से गणपति की चुन्नी लाया था ये भी लगा दी। 360 का एंगल भी लगा दिया। और ये सब करते करते प्लीज़ ध्यान रखो, सांस बहुत फूल रही है मेरी। कोई नहीं, लेट्स गो। गणपति बप्पा मोरया। अभी थोड़ा सा जो कॉकपिट है उसको ऐसे ही रहने दो, ठीक है। थोड़ा आगे चलने के बाद में मैं एंगल एडजस्ट करूँगा आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग अच्छे से व्यू एंजॉय कर सको। एक मिनट ब्रदर। डॉगी। ऑलराइट, पहले होगा लाइनअप, उसके बाद होगी ब्रीफिंग। ओके, सो ही इज अ मार्शल। ये अपनी मार्शल की बाइक है। ही इज गोइंग टू बी विद अस ऑल द टाइम। उसका नाम मनु है। और एक बाइक आने वाली है यहाँ पे हिमालयन, जो है मिस्टर राणा की। सारचू से ले तक सिर्फ 3 बाइक जा रही है, विच इज़ 2 हिमालयन एंड 1 एडवेंचर, KTM एडवेंचर 350। मिस्टर मंजूनाथ इज गोना बी विद अस फॉर द होल राइड। मज़ा आएगा। ठीक है, श्योर, टेक केयर ब्रो। चलो थैंक यू पीपल। फाइनली अपनी राइड चालू हो गई लद्दाख की जोन। मैं बता नहीं सकता मैं कितना खुश हूँ इन वादियों में गाड़ी चला के। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड। अभी आएगा ना मजा वीडू।
15 किलोमीटर सेट करते हैं गाड़ी को, ठीक है, गाड़ी पे हाथ बिठाते हैं एंड देन वी विल स्टार्ट राइडिंग ऑन आवर वे। क्योंकि ये ग्लव्स भी नए हैं तो ब्रेक इन होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, फर्स्ट टाइम चला रहा हूँ ये ग्लव्स पहन के, बट कोई नहीं, वी विल मेक इट हैपन। पीपल लुक एट दिस व्यू। ऑलराइट, आई थिंक ये कोई चेक पोस्ट है जहाँ पे बाइक का बोमेट चेक होता है। सापचू का चेक पोस्ट है ये। लेस पी थी पुलिस स्पॉट स्टॉप फॉर चेकिंग। चिपक के चलना, ठीक है? ओके बहुत चिपक के चलना है, वो ना सीन मिरर में बगल में ही है। ओके, थैंक यू सर। ये हमारे ऑफ रोडिंग चालू। छोटा सा वाटर क्रॉसिंग पहला ही है और हमारे वाटरप्रूफ शूज बखूबी अपना काम निभाते हुए। हमारा जो तीसरा राइडर है वो थोड़ा सा पीछे है तो हम स्लो जा रहे हैं। ही इज द मार्शल एंड आई एम फॉलोइंग हिम। पर व्यू तो देखो, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा लैंडस्केप इज लाइक अमेजिंग। दिस इज कॉल्ड चुम्बेश्वरी परफॉर्मेंस। और अपने ग्लव्स थोड़े नए हैं ना तो इसके साथ में अपने को राइडिंग एक्सपीरियंस नहीं है थोड़ा, तो व्हाट आई एम ट्राइंग इज कि मैं अपने लो गियर्स पर रह के इसका हैबिट डाल दूं पहले। और ये आगे से दिख रहा है आपको, आगे से जो खड्डा है ना उसमें से हवा जा रही है धनाधन अंदर। सो दीज आर वेरी कंफर्टेबल, बट ये आई थिंक लद्दाख के लिए नहीं है, पर कोई बात नहीं, आई विल मैनेज। मेरे मन में एक बात आ रही है कि हालात बदल गए, जज्बात बदल गए और नज़ारे तो अद्भुत। Look at this. Look at the view of the Gata Loops. ज़्यादा बात कर नहीं पाया मैं आपसे क्योंकि मैं रोड पे फोकस कर रहा था। देर अपना तीसरा राइडर भी आ गया। या रास्ते पे देखो कि ये डियर है। Look at this. Nice, कुछ तो अच्छा देखने मिला। एंड हमारा मार्शल इज वेरी नाइस, उसने रुक के हमको दिखाया बिकॉज हमको तो नॉलेज नहीं है वो क्या है। पीपल टाइम अपडेट 10:39। अभी गाड़ी में कितना एक्यूरेट दिखा रहा है आई डोंट नो, बट 10:39 वी आर एट नकीला पास। अपन तो पहुंच गए, बैकअप व्हीकल का कुछ आता पता नहीं है। नाउ वी आर एट नकीला एंड वी गोना डिसेंड नाउ। फिर एक शॉर्ट ब्रेक के लिए रुक के वी गोना क्लाइम लाचुंगला। अभी तक तो मज़ा आ रहा है चलाने में और रास्ते में ऐसा इतना कुछ डिफ़िकल्टी मिला नहीं अभी, बट देन स्टिल लेट्स सी। दिस इज़ लद्दाख। लद्दाख इज़ अनप्रिडिक्टेबल। गाड़ी चालू छोड़िए, थोड़ा न्यूट्रल का प्रॉब्लम हो रहा है। वेल टेक अ लुक एट नकीला।
टुडे वे रिकॉर्ड हो रहा है। टाइम अपडेट 11:23। मेरा पूरा इंडोरेंस चेक हो चुका है। अपन है लाचुंगला बॉर्डर पे 753 फीट नहीं, अल्टीट्यूड 16,616 फीट। अरे पीपल, इसके कारण हमें रुकना पड़ रहा है। ये एक आई थिंक ताज़ा लैंडस्लाइड है, या इन्होंने पहाड़ तोड़ा है रास्ता बनाने के लिए, क्योंकि जिस तरह से कटा हुआ है तो ऐसा लग ही रहा है कि इसे तोड़ के रास्ता बनाया जा रहा है। गाड़ी अब तक अच्छा परफॉर्म कर रही है, बस कभी कभी पावर की कमी पड़ जाती है। कोई नहीं। कैसे लग रहा है राडा? मज़ा आ रहा है। ये जो आपको पीछे दिख रहा है, दिस इज तवांग। अरे नहीं, तवांग नहीं, दिस इज पांग। अभी धूल मट्टी घुस गई मुंह में पूरी। अभी लंच के लिए रुके अपन। टाइम अपडेट 12:15। गाड़ी में टाइम गलत है, 12:24 दिखा रहा है। कोई नहीं, थोड़ा मोड़ा एडजस्ट कर रहा है। टाइम ऊपर नीचे। अभी जगह दिखाता हूँ आपको, रुको। ऐसी कुछ जगह है पांग में, अपन रुके हैं। यहाँ पे भी मंजू ने बोला एल्टीट्यूड इज़ वेरी हाई। पता नहीं, दिख तो नहीं रहा। हाँ, पांग 15,280 फीट दिख रहा है। अभी इतना एल्टीट्यूड सिकनेस लग नहीं रहा है, क्योंकि आते टाइम पे काफ़ी ऑफ रोड करी ना, तो मैं वही बोलता हूँ कि मेरा एल्टीट्यूड सिकनेस तभी दूर रह सकता है जब मेरा फोकस रोड पे रहे। काफ़ी चला लिया अपन ने, कुछ 80 किलोमीटर्स की राइड हो गई हमारी, ठीक है। ऑल द वे टू ले अपन 250 किलोमीटर्स अराउंड राइड करने वाला है। मैंने ट्रिप 0 किया ही नहीं था, तो अब भी ट्रिप 0 कर देंगे। फिर यहाँ से आगे की जितनी भी जर्नी होगी ना, वो अपन उसमें गणित करके जोड़ लेंगे। पीपल, कल खाने में जो गड़बड़ हुई थी, जो आपको पता है ना, तेल पानी, तो इसलिए सिंपल खाना, सादा दाल चावल, दाल भात पावर 24 आवर। और अपन चिप्स को इसमें चूरा वूरा करके डालेंगे और मस्त खाते हैं। पहले खा लें दो, मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया, सिर्फ एक चाय पिए, तो पहले पेट पूजा कर लेता, बाद में आता। फाइनली ब्रेक टाइम इज़ डन। कितने बजे रुके थे मुझे टाइम याद नहीं है, पर जो भी होगा टाइम गणित कर लेना। नाउ द टाइम इज़ 1:15। तो ये हमारी व्हीकल है जिसमें सारे टेम्पो ट्रैवलर वाले बैठे हैं, और वो अपनी बैकअप व्हीकल है। तो ये लोग अभी खाना वाना खाएंगे और वी आर हेडिंग फॉरवर्ड टुवर्ड्स ले। हाँ, ज़्यादा बात मैं आपसे कर नहीं पाऊँगा, भावनाओं को समझो। फर्स्ट टाइम है ना, तो थोड़ा सा माउंटेन सिकनेस की वजह से प्रॉब्लम हो रहा है, पर कोई नहीं। अब तक इतनी प्रॉब्लम आई नहीं है कि मेरा ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप हुआ हो, बस एक हल्का सा टिंच ऑफ हेडेक है। लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, अगर आप देख पा रहे हैं तो हमारा जो मार्शल है मंजू और मैं, हम दो ही बाइकर्स चल रहे हैं। पीछे के दो बाइकर्स थोड़े स्लो चल रहे हैं, तो दूर दूर तक, मार्क माय वर्ड्स, दूर दूर तक ना कोई बंदा है, ना बंदे की जान, ना ही कोई गाड़ी है, ना ही कोई ट्रक, ना ही कोई बस, ना ही कोई रेड लाइट। ये होता है फ्रीडम। मैं, मेरी बाइक और ये खाली सड़कें, दिस इज फ्रीडम। हालत की हालत अवॉइड करो। जो भी अच्छा रास्ता मिला उस पर हमने गाड़ी खींच दी। प्लीज
फाइनली रूम से जुले, देखा मैं सीख गया, जुले मतलब हेलो। अभी बाकी के 2 राइडर अपने आ रहे हैं, इधर थोड़ा कॉफी ब्रेक के लिए रुके, अपन चाय वाय पियेंगे, फिर यहाँ से अभी 100 किलोमीटर होगा ना मंजू? 80 ले 80 किलोमीटर्स, 80 किलोमीटर्स टू गो फॉर ले। अब मेरा हेडेक भी खत्म हो गया, बंद हो गया एकदम। चल पहले हेलमेट से निकलता हूँ, फिर दिखाता हूँ। और पीपल, ये रही अपनी बाइक। अपने हिमालयन और उसके हिमालयन में फ़र्क खाली कलर का ही है और सफाई का है। मैं अपनी हिमालयन को बहुत साफ सुथरा रखता हूँ, ये थोड़ी गंदी है। आज अपन ने काफ़ी ऑफ रोड किया ना। होम स्टे, नागा होम स्टे कैफ़े। वेलकम टू नागा होम स्टे कैफ़े। इधर काफ़ी बाइकर्स और व्लॉगर्स आके जा चुके हैं। एज यू कैन सी यहाँ पे काफ़ी स्टिकर्स लगे हुए हैं। अभी चाय वाय पीते हुआ नहीं, पर आई थिंक ये व्लॉग, आई थिंक नहीं यार, मुझे पता ही हो गया, ये व्लॉग थोड़ा लंबा हो गया होगा, पर क्या करूँ, व्यूज़ इतने अच्छे हैं ना, तो मैं आपको सब कुछ दिखा रहा। अभी अच्छे अच्छे से व्यूज़ देखो, और शाम को अपन ले मार्केट भी घूमने वाले, क्योंकि मुझे एक बहुत इंपॉर्टेंट काम करना है। मंजू के पास में है, मंजू का सब जहाँ भी हम स्टॉप पे रुक रहे हैं वहाँ पे उसको नेटवर्क मिल रहा है, मुझे नहीं मिल रहा है। शाम को एक जियो का सिम कार्ड लेना है। हमारे बाकी के साथी इस कार में आए थे। हाउ यू गाइस? नॉट गुड। चालू। तो रास्ते अच्छे नहीं है, तो इसका मतलब आप कार में मत आओ, बाइक में आओगे तो ही बेहतर है। बाइक में कैसे ना माइंड डाइवर्ट हो जाता है, गाड़ी चलाते रहते हो तो हाई एल्टीट्यूड सिकनेस नहीं होता है। बस जुड़ गए। ऑलराइट पीपल, टाइम अपडेट। बंद हो गई मेरी गाड़ी। 6 o'clock एग्जैक्टली 6 बजे पहुंच गए। बाप रे, हालत तो देखो। एग्जैक्टली 6 बजे पहुंच के किलोमीटर्स डन 280। मैंने ट्रिप बीच में चालू किया था, इसमें 176 दिखा रहा है प्लस 80 किलोमीटर्स। अभी ट्रिप भी मैंने 0 किया है, तो ट्रिप भी अपन देखेंगे कि टोटल किलोमीटर्स कितना हुआ। ये ऐसा कुछ अल्पाइन विला, ये होटल है हमारा। दिख तो अच्छा रहा है। अभी पहले तो सुसु आई है, सबसे पहले सुसु करके आता हूँ और फिर आपको आगे की कहानी सुनाता हूँ। जुड़े रहिए। 2 hours later. और पीपल, टाइम अपडेट इज, रुको मैं गाड़ी नहीं पहन गया। टाइम कितना है गाइस? टाइम कितना है? 7:19। टाइम अभी ठुक जाता मैं। टाइम अपडेट इज 7:19। हम लोग रूम में जाके नहा धो लिए, चेंज वेंज भी कर लिया। अभी अपन जा रहे ले मार्केट। ये पूरी मंडी के जरिए, मंडली बाहर आओ, ये मंडली पूरी बाहर आ गई। अभी अपन जा रहे ले मार्केट। मैं रूम में जाके इतना कंफर्टेबल हो गया था कि सारा सामान वामान रख के नहा धो के रेडी वेडी होके नीचे भी आ गया, पर आपको रूम नहीं दिखाया। अभी पहले तो यहाँ से सिम कार्ड लेना है, क्योंकि यहाँ पे नेटवर्क ही नहीं आ रहा। तो कुछ लोगों को सिम कार्ड लेना है, कुछ लोगों को शॉपिंग वॉपिंग करनी है, तो वो करके आएंगे। फिर जब वापस होटल में आएंगे ना, तब आपको रूम दिखाएंगे, ठीक है? जैसे मैंने सुबह बोला था, ये ब्लॉग थोड़ा सा लंबा हो गया। मजा लो। अभी भी थोड़ा बहुत खाना खाया मैंने। नाउ इट्स ब्रीफिंग टाइम। अभी एक्चुअल ब्रीफिंग होगी, क्योंकि कल से 16 बाइक राइड करने वाली है। ब्रीफिंग का एनवायरनमेंट देखो जरा। अभी पहले मैं सुन लेता हूँ क्या प्लान है, फिर आपको बताऊंगा। ओके पीपल, ब्रीफिंग डन, डिनर विनर डन, नहा धो के अपन भी टन, ठीक है? कल नहीं नहा रहा, आज नहाया। एक दिन छोड़ के एक दिन नहा रहे। कल फिर नहाएंगे, क्योंकि परसों फिर नहा नहीं पाएंगे। वो सब छोड़ो, पहले आपको रूम तोड़ देता हूँ। थोड़ा सा बिखरा हुआ है, क्योंकि मैं आते ही जोला बताया ना आपको, मैं कंफर्टेबल हो गया था, क्योंकि राइड करके आए थे इतनी बड़ी ऑफ रोडिंग वाली। आते ही पहले बोरिया बिस्तरा खोला, नहाया धोया और सेटल हुआ। अभी भी आंखें आपको लाल दिख रही होंगी, दिख रही। तो अभी एडिटिंग का काम, ट्रांसफर का काम करके अपन सीधा लामलेट। पहले रूम देख लो, ये इधर से
सब प्रस्थान करेंगे। तो इधर एक क्लोसेट है जहाँ हमने टॉवल टांग दिए। यहाँ पे एक्स्ट्रा बेड वेड रखा हुआ है। ये मेरा बेस लाइन मैंने टांग दिया लाके, बिकॉज आई एम वेरी सिस्टमेटिक, यू नो। ये ऐसा रूम है, ट्रिपल शेयरिंग रूम है, तो शायद तीसरे बंदे का बिस्तर यहाँ लगा जाएगा। बैग रखने के लिए जगह, काफ़ी हद तक जगह है यहाँ पे। यहाँ मेरे गेयर्स रखे हुए हैं। ये भी मेरा टेल बैग वेल बैग टैंक बैग रखा हुआ है। ऐसा कुछ रूम है। ये हमारा पानी और कुछ खाने के लिए मंगाया था वो। इसके बाद व्यू अच्छा नहीं है, मत देखो। यहाँ पे बाथरूम है, अच्छा खासा क्यूबिकल शावर एरिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट जगह, सुबह काम आएगी। और ये आपका लड़का। अभी इतना सब देखने के बाद रुको रुको इधर तो बस आज का ये व्लॉग बहुत लंबा हो गया। कोई बात नहीं, मजे लो, एंजॉय करो। अगर पसंद आ रहा है लाइक कर दो, अगर नहीं हो सब्सक्राइब कर लो, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। आज हम पूरे ग्रुप से मिले, जो 16 बाइक्स और टेम्पो ट्रैवलर में जितने भी लोग हमारे साथ जाने वाले, काफ़ी बड़ा सा ग्रुप है। कुछ 22-23 लोग हैं, मतलब मैंने तो गिने भी नहीं, काफ़ी बड़ा ग्रुप है। कल सबको दिखाऊंगा कितने लोग हैं ग्रुप में, ठीक है। मतलब इंडिविजुअली तो सब में मिला पाऊंगा या नहीं पता नहीं, आई डोंट प्रॉमिस, पर दिखाऊंगा जरूर सबको, ठीक है। बस आज के लिए इतना ही। Thank you for making me a part of your day. See you all soon in the next vlog. Until then, bye bye, take care. Hasta la vista. And don't forget to dream big. Dream big. Thank you very much.